हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डिजिटल पढ़ाई में। दोस्तों फाइनली आरआरबी एनटीपीसी की ओर से सीबीटी 2 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है लेवल 2 और लेवल 5 के लिए दोस्तों। ठीक है, यानी कि टाइपिंग टेस्ट के लिए अभी सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग अभी मैं अपना आरआरबी रांची वाला कट ऑफ दिखाने वाला हूँ कि लेवल 5 का कितना गया है दोस्तों। अभी लेवल 2 का नहीं आया हुआ है, जैसे आएगा उसके लिए भी मैं बता दूंगा कि कितना गया है। तो अभी लेवल 5 के लिए अगर हम लोग देखते हैं तो ये आपका गया है आरआरबी रांची जोन से गया है। तो यूआर के लिए जो कट ऑफ गया है वो 81 पॉइंट मतलब 81 गया है, और एससी के लिए 69 गया है, एसटी के लिए 60 गया है, ओबीसी के लिए यानी कि 79 लगभग गया है, यानी 78.99 है, यानी कि 79 गया है टोटल इसका कट ऑफ ओबीसी के लिए। ईडब्ल्यूएस के लिए 76 गया है, और इधर एक्स सर्विसमैन के लिए फिर गया है 48 के करीब गया हुआ है दोस्तों। तो इसमें मैं आप लोगों को अपना इसमें रोल नंबर सर्च करके दिखाने वाला हूँ कि मेरा इस लिस्ट में नाम है कि नहीं लेवल 5 में दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये आया लेवल 5 के लिए, ये लिस्ट जारी हुआ है आरआरबी, ये देख सकते हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड रांची के लिए। ठीक है, तो ये लेवल 5 के लिए जारी कर दिया गया है। इसमें रोल नंबर आप अपना चेक कर सकते हैं। तो मैं अपना रोल नंबर यहाँ चेक करने वाला हूँ कि कितना इसमें मेरा रोल नंबर शो हो रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसमें देख सकते हैं दोस्तों कि अगर मैं अपना रोल नंबर चेक कर रहा हूँ तो अब दोस्तों ये मैंने अपना रोल नंबर इसमें लिख दिया हूँ। अब अगर सर्च करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें मेरा रोल नंबर शो हो रहा है। ठीक है, ये मेरा रोल नंबर है। ठीक है, यानी 27/11/94/16/024। ठीक है, 9338 ये मेरा रोल नंबर है, जो लेवल 5 के लिए मेरा रोल नंबर था दोस्तों। तो फाइनली मेरा लिस्ट में नाम आ गया है, और से इसमें आप देख सकते हैं कि ये इसमें तो मेरा रोल नंबर शो हो गया है। और अगर हम लोग बात करते हैं कि टाइपिंग के लिए कब से मतलब होगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ कि 12 अगस्त 2022 को टेंटेटिवली डेट रखा गया है। 12 अगस्त 2022 को दोस्तों फाइनली टाइपिंग हो ही जाना है, अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है तो अभी लेवल 2 के लिए आरआरबी रांची से इसमें शो नहीं हुआ है। ठीक है, तो जैसे ही वो शो होना शुरू हो जाएगा लेवल 2 का कटअप और पीडीएफ, तो फाइनली मैं वीडियो बना करके दिखा दूंगा। ठीक है, और अगर जो भी बंदा लेवल 5 और लेवल 2 दोनों में अगर शॉर्ट लिस्टेड है तो सिर्फ और सिर्फ उसका जो एक ही जगह यानी लेवल 5 में ही उसका रोल नंबर शो होगा। तो इसीलिए आप लेवल 2 वाला में पीडीएफ में आप अपना रोल नंबर चेक ना करें। अगर चेक करेंगे तो उसमें शो नहीं होगा, तो इससे घबराए नहीं, क्योंकि अगर आप उसका कटअप पार कर चुके हैं तो सिर्फ और सिर्फ लेवल 5 में ही वो उसमें शो करेगा एक ही जगह पर। और अगर लेवल 5 में नहीं शो हो रहा है, इसका मतलब आप लेवल 5 में लेवल 5 का कटअप नहीं पार किए हुए, तो और सिर्फ और सिर्फ लेवल 2 में आपका शो होगा अगर लेवल 2 का कटअप पार करेंगे तो।